This is Amarjot Singh. Today is 4th May, and close to 11 o'clock in the beautiful city of Edmonton. Today is raining here. Not much cold, not much, but it's okay. I think I can't complain. And I'm talking to somebody in Italy. His name is Munir Hassan. That's Munir right. Munir Hassan. Yes, exactly. Yes, Munir Hassan. Yeah. Munir Hassan, I'm glad to talk to you for two reasons. One is that you are in Italy, and I always like the Italian language. Yeah. Ho studiato italiano 30 anni fa, e dimenticato tutto, most of it. And I always wanted to come to Italy to visit the Vatican. Okay. Come vanno le cose in Italia di coronavirus? Oh, questo momento veramente un po' da difficoltà, perché we are stay home now this moment. We have finished already, thanks my God. Today is finished, it's stay home. लेकिन अभी हम लोग अच्छा है, अभी सब कुछ ठीक है. अभी आज बाहर निकला, अभी लॉकडाउन अभी खत्म कर दिया आज ने, ठीक है. और जो आपने बोला, जो वेटिकन सिटी का बात किया, वेटिकन सिटी रियल इज अ फैंटास्टिक प्लेस, मस्ट बी कम हियर. ओके, इन वेटिकन सिटी, सो डोंट फॉरगेट. आई वांटेड टू विजिट इटली लास्ट ईयर. Last year, I had actually also made a plan to, I had booked a ticket from New Delhi to Venice. And okay. I wanted to visit Italy for some few days, but, you know, just could not. But I'm always, you know, sono sempre stato affezionato dall'Italia. Okay. Perhaps maybe. Forse dopo problemi dei virus, coronavirus, maybe after. Yeah, absolutely, yeah. After a few months, but. You always welcome in Italy, okay, Paji? Thank you. Grazie. So you are living in Italy for close to 9 years? 9 years, yeah. Close to 9 years. And you have a permanent residence, carta di residenza, whatever you call that. Yeah, permanent resident. Okay. Carta di identità, yes. In Italian language, carta di identità. And are you married? No, I'm single. You're single. How old? Quanti anni hai? 27 anni. Okay, that's 27, yeah. So, 20 is 20 and 7 is 7, 20 is 27, right? Yeah. But okay, so do you need a visa to travel with your permanent residence card? You always need a visa to go to Europe. It's allowed, or you don't need a visa in Europe? No, you don't need a visa. Not need visa in Europe. Yeah. Okay. I viaggiato in America, Canada. Have you traveled in Canada? No. I want to move. Oh, it's my dreams. Yeah. Non sono stato, però voglio andare. Oh, voglio andare ad Canada. Canada. America. Yes. Canada. Okay. So, do you have any friends or relatives in Canada? No, nothing. Nobody. No way. Perché Canada? Why Canada? Oh, Canada is a beautiful country, no? Every people likes Canada. So Canada is so dreams for me, like really. That's why I need to move there. Italy is not beautiful. Italy and Switzerland. Yeah, Italy. Italy is also beautiful, but it's crazy now, you know. Yeah. It's crazy in Italy. It is not the problem of beauty. It's perhaps the problem of, you know, getting settled maybe in Canada. That's what it is. Yeah. Really, I don't know. So can you apply, can you get the Italian citizenship here by living here in Italy? Can you get the Italian passport after some years? No. Why? I needed a long time. So I had just only 9 years. So my document is 4 years.
Before I'm in clandestine here. I don't have a document in before. So now only 4 years I have still have a document in Italy. So it needed 10 years. After 10 years, you can apply in the Italian passport. After how many years? After 10 years? Yeah. So close to after one more year? No. Just I'm here 9 years, but my document is 4 years. Oh, 4 years. So you need, yes. You need what, 6 more years? Yeah, exactly. Oh, okay. So I don't want more in Italian passport, really. I have to go in Canada. This is my dream, so I don't know any process. Okay. Right? Okay. Okay. Yeah. What is your education? My education is high school, okay? High school, okay. Yeah. कौन से साल में किस साल में किया है स्कूल आपने? अभी हमने पढ़ाई किया हाई स्कूल में 2002 में हमें स्टार्ट किया था 10 में खत्म किया. अच्छा, काफी साल हो गए इसको. और अभी अभी आजकल आप इटली में जॉब क्या करते हो? क्या जॉब करते हो? आपका प्रोफेशन क्या है? हम इधर बारटेंडर का जॉब करती हूं. आई एम अ बारटेंडर कॉकटेल बार. बारटेंडर का जॉब करते हो? बारटेंडर जॉब, ठीक है. कितने साल से? 4 साल. 4 years? Four? Yeah. Quattro anni. Okay. आपके लिए तो सिर्फ एक ही तरीका है बॉस, के आप अगर आपको कोई जॉब मिल जाएगी ना, बारटेंडिंग की जॉब तो काफी है कनाडा में. और बारटेंडिंग इज नॉट अ वेरी इजी प्रोफेशन, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ट्रेनिंग वगैरह चाहिए होता है, एक्सपीरियंस चाहिए होता है. तो आपके पास है अगर? हमारे पास सर्टिफिकेट भी है. ओह सो गुड, सर्टिफिकेट भी है. और आपको अगर नॉलेज भी है स्पिरिट्स एंड वाइंस की, तो आई थिंक यू विल बी ओके. एंड योर इंग्लिश इज गुड, एंड आई थिंक यू आर इटालियन. आपके लिए जॉब्स, आपके लिए जो टोरंटो और मॉन्ट्रियल में, वहां पर इटालियन थोड़ा सा है कम्युनिटी वहां पर. थोड़ा सा मेरे ख्याल आती माइट बी बेटर. सो लेकिन अभी जो कोरोना वायरस जो चल रहा है अभी, थोड़ा सा अभी इस करके सब कुछ डाउन है यहां पर. तो माय सजेशन इज आई थिंक यू शुड वेट फॉर फ्यू मोर मंथ्स, जस्ट टू वेट एंड वॉच एंड देखो क्या हो रहा है. और आपको अगर कोई वहां से आप वहीं से बैठे बैठे, आपको पैसा वेस्ट करने की जरूरत नहीं है. आप वहीं से जब जॉब्स निकलती हैं बारटेंडिंग के, उस पर आप कीवर्ड डाल दें आप गूगल अलर्ट में और देखें जॉब्स कभी निकलती हैं, तो वहीं से आप जॉब्स अप्लाई करें और सीधे वर्क परमिट अप्लाई करें फ्रॉम रोम. Okay. और किसी भी कंसल्टेंट को पैसा देने की जरूरत नहीं है, किसी भी लॉयर को कोई बोले कि मैं आपको जॉब दिला दूंगा इतने पैसे देकर समथिंग, सो इट इज नॉट नीडेड फॉर यू. सो दैट इज ओके. आप जॉब लो, जॉब के बाद वर्क परमिट लेकर डायरेक्टली आ सकते हो. सो वो है एक तरीका जो आपके लिए, आई थिंक आई प्रेफर दैट वे फॉर यू, दैट इज वन वे. आपने कौन सा डिप्लोमा किया है उसमें बारटेंडिंग का? क्या किया है आपने एजुकेशन? बारटेंडिंग के अल्कोहल. हाँ जी, अल्कोहल का नहीं, अल्कोहल तो है, मतलब दिस इज फ्रॉम अ यूनिवर्सिटी और अ कॉलेज और व्हाट इज दिस फ्रॉम? या नो, या इट्स नॉट अ यूनिवर्सिटी बट सिमिलर यूनिवर्सिटी कॉलेज. कितने साल का है? ओ, हमने क्या 3 साल का. ये 3 साल का डिप्लोमा है? या ओके. कौन सी यूनिवर्सिटी से है, कौन से इंस्टीट्यूशन से है? इसके नामी है अल्कोहल. अब गूगल में जाएगा ना, वो उसको देख भी सकता है. अल्कोहल फ्रॉम कतानिया. ओके, मेरे को देखने की जरूरत नहीं. मैं आपसे सिर्फ इतना पूछ रहा हूँ कि जो आपने जो ये पढ़ाई करी है 3 साल की, ये किसी इटालियन कॉलेज या इटालियन यूनिवर्सिटी से है? इटालियन. और ये कौन से साल में कम्प्लीट किया हुआ? अभी कंप्लीट हुआ, अभी इसी साल में कंप्लीट हुआ, लेकिन हम तो जॉब करता था पहले से. अच्छा, अभी 2020 में कंप्लीट हुआ है डिप्लोमा. ओके, आप मेरे को इसका जो डिप्लोमा का, ये इटालियन में होगा तो ये सारा, इसको मेरे को जो ट्रांसक्रिप्ट्स हैं और इसके जो भी इसकी जो जैसा भी दिखता है सारा, इसको मेरे को आप ईमेल करना, ईमेल शायद व्हाट्सएप पे कर देना. अच्छा. तो इट इज अ पॉसिबिलिटी के ये ऐसा कोई आप बारटेंडिंग का कोई कोर्स ढूंढो कनाडा में. अच्छा.
वाइन्स स्पिरिट्स का, ऐसा कोई फूड एंड बेवरेज का भी हो सकता है, ऐसा कोई कोर्स ढूंढो आप मिनिमम एक साल का अच्छा कनाडा में, तो आपको वहीं मिलेगा उसको, टोरंटो क्यूबेक में आपको मॉन्ट्रियल साइड में मिलेगा जरूर कुछ ना कुछ। और उसमें आप एडमिशन लेकर आप स्टूडेंट वीजा भी ट्राई कर सकते हो, अगर आपको पहला ऑप्शन जो जॉब नहीं मिली तो। अच्छा पहला ऑप्शन है कि यू सर्च फॉर जॉब्स, यू ट्राई इट आउट फॉर लेट्स से 6 months एंड यू नो आई होपफुली इसके बाद खुलेगा, और अगर आपको जॉब नहीं मिलती है तो आप अगले साल की तैयारी करो कि अगले साल आपको इसी बार टेंडिंग में कोई एडवांस पढ़ाई करने के लिए, या बार टेंडिंग में नहीं है तो फूड एंड बेवरेज में, ऐसा कुछ आपको मिनिमम एक साल का कोई डिप्लोमा करने के लिए एज अ स्टूडेंट वीजा आप ट्राई कर सकते हो। स्टूडेंट वीजा में प्रॉब्लम सिर्फ इतना है कि आपको पैसे चाहिए, आपको आपके पास पैसा होना चाहिए फीस देने के लिए, दैट्स वन थिंग। सो क्लोज टू आई थिंक आपका खर्चा सारा मिला के क्लोज टू आई वुड से एटलीस्ट अबाउट $20,000-$25,000 यू मस्ट हैव इन योर बैंक अकाउंट टू शो दैट यू हैव द फंड्स। तो उसके अगर आपके पास पैसे नहीं तो अभी से तैयारी करो, अपने बैंक स्टेटमेंट में होने चाहिए आपके पास पुराने फंड्स, वो करो। और दूसरी चीज एक और भी है कि आपको इंग्लिश का टेस्ट लेना पड़ेगा, IELTS का। तो IELTS का टेस्ट अगर आपको ले सकते हो तो अच्छे से मार्क्स आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, उसमें आपको और अगर आपको इंग्लिश अगर पसंद नहीं है तो आप फ्रेंच का भी टेस्ट ले सकते हो, फ्रेंच वो बोलते भी हो आती है, फ्रांस भी आता है। हाँ तो वे छोड़ो, फिर आप फ्रेंच का टेस्ट ले लो आप, इंग्लिश भी तो आती है, फ्रांस भी आती है, मुश्किल नहीं, दोनों भी आती है। सो एक उसका उसका नाम है टेस्ट इवैल्यूएशन दी फ्रांसे, TEFA, यू कैन सर्च ऑन गूगल उसका। अगर आप टेस्ट ले लो, और आप बाकी जगह जाने की जरूरत नहीं है, आप क्यूबेक ही जाओ, मॉन्ट्रियल ही जाओ, मॉन्ट्रियल इज द राइट प्लेस फॉर यू, और स्टूडेंट वीजा आपको मिल जाएगा। उसके बाद धीरे धीरे आप स्टूडेंट वीजा के बाद थोड़ा पढ़ोगे और काम करते आगे पक्के हो जाओगे, इसमें ऐसी कोई बड़ी पढ़ाई। तो जो दो ही ये तरीके हैं, इसके बाद आपके आपका कोई सवाल है आप इसके बारे में पूछना है पूछ सकते हो। एक बात के लिए आपके साथ बात करने के लिए मुझे बहुत जरूरत था। कोई भी तरीका होगा, लेकिन कोई भी तरीका होगा, और स्टूडेंट कोई भी, मतलब हम, आप भी आना चाहता हूँ, अगर कोई प्रोसेसिंग है मेरे लिए, कुछ कर सकता है कुछ किसी की तरीका में, कोई स्टूडेंट और विजिट कई के लिए, कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन हम आ सकते हैं। नहीं तो करो ना, मैं आप जो भी आपको करना है वो अपने आप करो, मेरा पर्पस ये डिस्कशन करने का ये है कि आपको मेरे पास आने की जरूरत नहीं है, आपको किसी लॉयर को पैसे देने की जरूरत नहीं है, किसी को और आपको कोई पैसे बताने की जरूरत नहीं है, ये काम अपने आप खुद कर सकते हो। जैसे आपको अगर जॉब ढूंढनी है तो आपको अपनी क्वालिफिकेशन, अपने एक्सपीरियंस, अपनी नॉलेज जो आपको है आपको खुद पता है, अच्छा रेज्यूमे बनाओ, आप रेज्यूमे बना के रोज का भी टारगेट बनाओ कि रोज आपको जॉब्स 1 घंटा आप स्पेंड करो जॉब सर्च इन कनाडा में और वहां पर भेजो। तो अभी थोड़ा सी प्रॉब्लम है लेकिन आई एम होपिंग कि अगर अगर नॉर्मल टाइम होता तो आपको जॉब मिल जानी थी, तो उसके लिए आपको अपने आप ही कुछ जॉब सर्च में कोई आदमी कोई नहीं हेल्प कर सकता आपके लिए, वो उसको अपने आप ही करना पड़ेगा। दूसरा, अगर जॉब सर्च आपको लगता है कि ये काम नहीं हो रहा है, थिंग्स आर नॉट इम्प्रूविंग टिल लेट्स से अक्टूबर और नवंबर, उसके बाद तो फिर अपना टारगेट रखो कि आपको स्टूडेंट वीजा अप्लाई करना है। स्टूडेंट वीजा के लिए जो कॉलेज है वो आपको अपने आप ही ढूंढना पड़ेगा, एवरीथिंग इज अवेलेबल ऑन गूगल, आप गूगल पे जाओ, टाइप करो, वहां पर टाइप करो डिप्लोमा इन यू नो वाइन, जो भी आपका यू नो फूड सर्विस एंड बारटेंडिंग, ऐसे टाइप करो, देखो कहाँ कहाँ पर कनाडा में ये कोर्सेज हैं। तो और फिर उसके हिसाब से देखो कि वो कॉलेज कहाँ पर है, यू नीड कॉलेज समवेयर इन क्यूबेक, मॉन्ट्रियल, मे बी इन मैरिटाइम्स, परहैप्स इन टोरंटो एरिया, उस डायरेक्शन में आपको कॉलेज प्रेफर करो आप। वहां पर आप कॉलेज आपको आता है तो वहां पर कॉलेज की वेबसाइट पे अपनी इन्फॉर्मेशन अपलोड करो, अप्लाई ऑनलाइन, दे विल चार्ज यू $100-$150 में बी एप्लीकेशन फीस एंड यू कैन अप्लाई ऑनलाइन। व्हाट आई एम सेइंग इज यू डोंट हैव टू पे एनी मनी टू एनी कंसल्टेंट और एनी लॉयर टू गेट द एडमिशन ऑन योर ओन, बिकॉज इवेंचुअली दे विल वॉन्ट टू चार्ज अ मनी, आई मीन यू कैन सेव मनी इफ यू वॉन्ट टू, पर अगर आपके पास टाइम नहीं है, आपके पास पैसे बहुत आपके पास बन रहे हैं एंड यू वॉन्ट समबडी एल्स टू टेक द हेडेक, तो यू कैन ऑलवेज असाइन एंड कंसल्टेंट एंड दे विल दे परहैप्स विल डू इट फॉर यू।
और उसके बाद जब एडमिशन मिलता है तो जो स्टडी वीजा जो अप्लाई करना है दैट हैज टू बी अप्लाइड इन रोम. वहां पर जाओ एंड यू नो फिल अप द फॉर्म्स एंड गिव इट टू द कैनेडियन एम्बेसी इन रोम एंड दे विल इवैल्यूएट. यू कैन डू दिस in person application or you can do this on a online application also. So everything is in your control. The purpose of a discussion is to give you power and information so that you can control your own destiny and future. That is the purpose of our discussion right now. Absolutely right. So you can give me some college information for me, please. Sir, I don't know the college. I mean, you know, the way I will find out, you can do this as well. So I will also have to go to Google and type and search it out, and which you can do it on your own. I mean, I literally, you know, searching of the college is not my business and not my passion. My focus is to deal with only refused applications. अगर किसी की application refuse होती है एक बार दो बार तीन बार मेरे पास चार चार पांच बार बारे भी हैं उनको कैसे visa करना है ये है मेरा business और ये है मेरा profession ये है मेरा focus. बाकी जैसे अगर आपको कॉलेज सर्च करना है व्हिच यू कैन डू यू डोंट हैव टू हैव मी डू इट फॉर यू यू कैन डू इट यू हैव द सेम पावर एज आई एम जस्ट यू कैन हेल्प मी नो सो यू बीइंग देयर इज अ लॉन्ग टर्म आई थिंक सो सो आई डोंट नो रियली प्लीज यू हैव सम पोस्ट दैट कैन हेल्प मी आई वांट टू मूव देयर आई डोंट नो व्हेन आई गेट इन द बट जस्ट आई हैड द फर्स्ट टाइम आई एम फॉरगेट रियली आई हैड अ एप्लीकेशन इन द लेडब्रिज कॉलेज आई नो यू नो लेडब्रिज कॉलेज नो उसमें मुझे भेजा था वो स्टूडेंट का नंबर होता है वो मुझे भेजा था लेकिन अभी बोला मुझे मेरा नाम पर बोला जो डेट ऑफ बर्थ उसमें गलत हो गया बोला वो सही करके मुझे रिप्लाई भेजो हम लोग तुम्हारा बहुत इंटरेस्ट है लेकिन वो मुझको भेजो जो तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ वो सही करके भेजो लेकिन उसमें अभी आया मुझे एक ईमेल अब लेकिन उसके बोला जो ईमेल जब भेजेगा उन लोग हमारा लिए एक टिकट उसमें रख देंगे कौन सा टिकट मुझे पता नहीं है बॉस ऐसा है देखो मेरे को पता नहीं वो लोग कौन है क्या है कैसे है उसका है लेकिन ये काम अगर आप अपने आप करोगे दैट इज द बेस्ट. अभी मैंने टाइप किया गूगल पे और आई जस्ट एट रैंडम राइट सो आई जस्ट टाइप डिप्लोमा इन बारटेंडिंग तो सबसे पहले जो आया है मेरे को एक कॉलेज नजर आ रहा है और ये कॉलेज है ओटावा में और इनके पास एक प्रोग्राम है जिसको कहते हैं सर्टिफिकेट इन बारटेंडिंग ये है 14 हफ्ते का and starting in September of 2019 going all the way till August of 2020 so ye available hai isme I'm sure ki aapke jaisa agar jo background hai aapko zarur ye denge to isme aap isko apply kar sakte ho main isko screen pe dikha dun shayad I think you can see it. let me try to please tell me please hold on just a minute मेरा स्क्रीन आपको दिखाई पड़ रहा तो ये एल्गोनक्विन कॉलेज कहते हैं इसको दिख रहा है कैन यू सी इट ऑन द स्क्रीन या इसको एल्गोनक्विन कॉलेज कहते हैं बार ट्रेंडिंग लिखा हुआ है ऊपर यहाँ पर और अगर आप नीचे जाओगे तो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आपको पता लग जाएगी आपको देखो लिखा हुआ है फॉल 2020 ओपन और विंटर 2021 ओपन ऑफ कोर्स इट्स अवेलेबल क्रेडेंशियल लिखा हुआ है 14 वीक्स ऊपर सारा लिखा हुआ है और इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अप्लाई हियर अगर आप यहां क्लिक करोगे तो यू कैन अप्लाई ऑन योर ओन आपको कहीं और चक्कर में जाने की जरूरत नहीं है देखते हैं इसकी फीस क्या है तो कितनी फीस फीस के लिए उस पे दोबारा आई डोंट वांट टू यू नो गो आई मीन मान के चलो कि आप करीब 15,000 16,000 तो होनी चाहिए साल की और पता नहीं इनकी फीस आप यू कैन गो टू द एप्लीकेशन एंड द वेबसाइट ऑन योर ओन और आप सर्च कर सकते हो अपने आप सर्च करो सो दिस इज वन एग्जांपल ऑलराइट सो मैंने आपको एग्जांपल दे दिया इस तरह का कोर्स में आप ले लोगे तो आपको आपका काम बच जाएगा तो ये तो है और सारी इसमें दिया हुआ है एक्चुअली होपफुली ओके आई हैव टू डू द सेम थिंग एज यू कैन डू इट
on your own. So isme kitna English English likha hua hai 19 years likha hua hai LGBT island jo hai wo bhi likha hua hai kitna chahiye isme 6 overall band thi. Yeah. So it's called bartending. Ye dekho likha hua hai bartending. Yeah. So this is the way you can search on your own and you know, be successful on your own. Yeah, I take it photo this, please, Faji. Huh? I take it photo the your name of university. वो कोई बात नहीं, फोटो अपने आप आ जाएगी. जब आप ये दोबारा से वीडियो को रिप्ले करोगे तो फोटो आ जाएगी. वो एल्गोनक्विन नाम टाइप कर लो, लिख लो एल्गोनक्विन ALGON, ये टाइप करके गूगल पे डाल देना, आ जाएगा अपने आप. ओके, ALGONQUIN. A-L- it's okay, you can when you replay this video, it will come out. Don't worry about it. Wo kahin nahi jana, college will be here. College is not going anywhere. Okay, yeah, so is tarah se aap kar sakte ho. You can try this on your own. Look, I mean, what I'm saying is, I want to give you an option and everybody an option so that they can do this on your own and save money. Aur agar aap, you know, agar aapse nahi hoga, let's say you can try it out for a few months. Agar nahi hoga, then we can talk about, you know, if I want to do it, you know, maybe if I have time I can do it, but I want you to do this on your own. That's my focus. Aur koi place you have it? Haan, aur koi sawal agar hai mere se to aap pooch sakte ho. Sahi hai. लेकिन मेरा जो इम्पोर्टेंट सवाल का बात हुई है, हम उधर का जो जाना चाहिए वो मेरा पहली वाला ड्रीम है. अगर कोई भी तरीका होगा तो मेरे लिए बस कर लेंगे. अगर कोई किसी के कॉलेज और रेस्टोरेंट कोई भी तरीका है आपका पास और मुझे भेज देंगे, हम उधर आना चाहता हूँ. ओके, दिस इज माय फर्स्ट क्वेश्चन. और सेकंड क्वेश्चन, जो आप बहुत अच्छा वीडियो करती है, हमने देखा, बहुत देखा, उसको सब्सक्राइब भी किया और लाइक भी करता हूँ. अब आदमी लोग के बहुत हेल्प करता है, मुझे पसंद आ गया. सही बात करते, सच्ची बात है. ऐसे वाला आदमी होना चाहिए, कोई फॉरवर्ड नहीं है, जो आदमी आपके पास फोन करता है, मेरा यकीन है उसका हेल्प होगा, लाजिम कुछ ना कुछ होगा. जो किसी का दिमाग है तो आपका बात सुन के, वो सच्ची बात है पाल जी, आपका बात सुन के बस उसका दिमाग सही हो जाएगा. लेकिन हमने जो पहली बात किया ना, अपने लॉयर को हमने भी पैसा गिरवाया था, हमने ऐसे 2-3 दफा ऐसे डाला था पैसा, कुछ भी नहीं हुआ. बाज ने आपको वीडियो देखा, हमने एक अब बात वो दिन जो पहले होगा बात, जो कश्मीर वाला एक बंदा का साथ आपने बात किया, सही है ना? वो तो 90,000 उसका इंडिया का बेचारा को खत्म हो गया, दुख लगा. लेकिन और भी वीडियो देखा आपको, सही एक्चुअली वो जो आपका पास कोई भी जाना है उसका दिमाग सही हो जाता है, वो सही बात है. इसीलिए आपको बहुत मेहरबानी है. मेरा सिर्फ जो पर्पस हमारा जो इस वक्त वो है कि सबको, आपको भी, सबको एक राइट इंफॉर्मेशन, एक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन दी जाए, जिससे कि आपको थोड़ा सा एक गलती ना हो, थोड़ा सा गलत स्टेप में ना जाए. और दूसरा मेरा, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया आपको, मेरा पर्पस है कि लोगों को इन्फॉर्मेशन ऐसी मिलनी चाहिए जिससे कि वो अपना काम अपने आप कर सकते हैं. ऑफ कोर्स दे हैव टू ट्राई. और अगर नहीं होता है तो अगर आप किसी कंसल्टेंट के पास जाओगे या फिर किसी लॉयर के पास भी जाओगे, चाहे आप यूरोप में हो, चाहे कैनेडा में, कहीं भी जाओगे, एटलीस्ट आपको, आपके पास एक इन्फॉर्मेशन प्रॉपर होगी कि उसको लेकर आप ये थोड़ा सा देख सकते हो कि भाई ऐसा नहीं कि लॉयर ही शायद गलती कर रहा हो. अगर आपको ही नॉलेज नहीं होगी तो आपको कोई भी थोड़ा सा आपको मिसयूज कर सकता है, कोई ज्यादा चार्ज कर सकता है, या कोई ऐसी चीज कर सकता है एप्लीकेशन में जो आपके लिए सही नहीं हो. सो नॉलेज इज पावर, इंफॉर्मेशन इज पावर, एंड दैट्स व्हाट इसीलिए जो मेरा और एक सवाल है, जो आपका पास कोई पॉसिबिलिटी होगा मेरे लिए, प्लीज प्लीज माय रिक्वेस्ट, हेल्प मी ऑलवेज. ओके, ठीक है, करो करो कोशिश. आप कॉलेज, एक दो कॉलेज को अपना ट्राई करो, अप्लाई करो, देखते हैं क्या होता है. और उसके बाद फिर अगर एडमिशन वगैरह नहीं होता है तो देन कॉल मी बैक आफ्टर अ मंथ और सो, देन वी कैन टॉक अगेन. थैंक यू सो मच पाजी, वेरी सो, आपके हेल्प के लिए बहुत बहुत शुक्रिया है. बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच्छा आदमी है, सच्ची बात है, बहुत अच्छा आदमी है. जो आपका वीडियो कोई भी देखेगा, हम और भी, हमारा जो
ऐसे बता दूंगा जिसके साथ सब्सक्राइब करो, इसका वीडियो देखो तो अच्छा दिमाग हो जाएगा जाएगा, सही बात है। थैंक यू थैंक यू, मिले और... मिले ग्रासिए ग्रासिए मिले ग्रासिए, लेकिन जो मेरे लिए कुछ आपका आखिरी सवाल है, हम तो बस कोशिश करना है, हम हर टाइम कोशिश करते रहते हैं, हर टाइम हम जब भी करते हैं, अभी तो हमारा इधर कोरोना वायरस के जो चलता है ना, इसीलिए हम लोग घर में बैठा, अभी आज खत्म हो गया, इसी हफ्ते में मेरा काम चालू हो जाता है, जब काम चालू हो जाएगा तो मेरा अपना आपका साथ ऐसे बस रहेंगे, लेकिन हम भी ट्राई करना है, हम भी ट्राई करते रहती हो हर टाइम, सिर्फ आज नहीं है, हम वो जो बिहाइंड में भी ट्राई करते थे, बहुत ट्राई करते थे जाने के लिए, इतना बड़ा बहुत बड़ा ड्रीम है मेरा, इट्स लास्ट ड्रीम, हैड टू गो देयर एवरीवन, इट्स माय मोस्ट इंपॉर्टेंट। सो कोई भी तरीका होगा आप आदमी को बहुत हेल्प कर सकता है, हम आपको भी बस ट्रस्ट, आई ट्रस्ट यू, ऑल्सो बिलीव यू, थैंक यू, हेल्प मी राइट, थैंक यू। मैं एक बार बांग्लादेश भी गया हूँ, ढाका भी गया हूँ मैं, कभी भी आ जाए वेलकम, आई हैव बीन टू ढाका, ढाका आल्सो वंस, आई नो इट्स बीन लॉन्ग टाइम, दैट टाइम इट वाज कॉल्ड आई डोंट नो खालदा जिया एयरपोर्ट और व्हाटएवर व्हाट्स द नेम, आई हैव बीन टू द ढाका एयरपोर्ट एंड हाउ लॉन्ग टाइम एगो, हाउ लॉन्ग टाइम एगो, that was I'll give you that was in 2004 I think 2004 or 2005, that was a long time, that's been 15 years ago, yeah 15 years ago, yeah maybe Khaloda, yeah now yeah. Is Sheikh Sheikh Hasina now, I had some friends actually, there was a lawyer whom I knew, he was in Gulshan area, okay, and he invited me to come there and you know do some presentation, and it was it was a nice experience. I was just there for 2 days though, but I could not see much. Sir, background is beautiful picture, Paji. Yes, I know. Really, huh? I know. It's a beautiful okay. place. Okay, thank you. Hey, thank you very much. Bello parlare con te. Grazie. Grazie. It's you also. Cheers to you again, okay? Arrivederci. Bye, cheers.